In this lecture, we are going to learn about the exhaust gas pollutants in a petrol engine. What are the exhaust gas are available in the petrol engine? Okay, so see, these are the images which you can see, which are showing the exhaust gases are removing from the vehicles. Vehicles exhaust gases remove हो रही है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा. So what are the exhaust gas pollutants are available? Major exhaust gas pollutants are available in the petrol engine. The first one is the carbon monoxide. The short form is CO. Second is the nitrogen oxide, short form is NO. Then oxides of nitrogen can be called as a NOx. Next will be the unburnt hydrocarbon, and the fourth one will be the particulates. So one by one we will discuss what is meant by carbon monoxide, nitrogen oxides, oxides of nitrogen, unburnt hydrocarbon and the particulates. Now see, the first is a carbon monoxide. Carbon monoxide is a combination of carbon and the oxygen. Okay, it is a colorless, odorless and the tasteless carbon monoxide which kills the, it is a silent killer, because it is a colorless, odorless and tasteless. You cannot see this carbon monoxide with your naked eyes. Okay, so see, one by one we'll study what are the properties of the carbon monoxide. Carbon monoxide is a colorless, odorless and the tasteless gas. Second point, produced by burning it is produced by burning the gasoline, wood, propane, charcoal or the other fuels. When we burn the gasoline means petrol, when we burn the wood, when we burn the propane, charcoal or the other fuels, if the combustion will be takes place with these components, with these gasoline, wood, propane, charcoal or the other fuels, so carbon monoxide will be produces. Carbon monoxide 100% वहाँ पर produce होगा. Then see, detail description में अगर हम देखते तो improperly ventilated appliances and the engines. Improperly जो ventilated appliances रहते हैं और जो engines रहते हैं, because engine को तो ventilation नहीं रहता है ना बाहर निकलने के लिए. So while the combustion की timing, okay? So improper ventilation appliances and the engines के अंदर क्या होगा, यहाँ पर ये production होगा. Particularly in the tightly sealed or the enclosed space, जो भी tightly sealed और enclosed space वाली जितने भी areas रहते हैं, where the combustion takes place, may allow the carbon monoxide to accumulate to the dangerous level. मतलब ऐसी जगह पर अगर suppose आपका यहाँ पर combustion होगा with the help of the component that is the gasoline, wood, propane, charcoal and the other fuels, so 101% जो उसका dangerous level रहेगा, that will be up to the high level. ठीक है, सो दिस इज नथिंग बट द कार्बन मोनोऑक्साइड विच इज वेरी मच हजार्डस फॉर आवर बॉडी एंड इज अ पोल्यूटेंट विच इज अवेलेबल इन द पेट्रोल इंजिन. नाउ द नेक्स्ट इज नाइट्रोजन ऑक्साइड. यू कैन सी नाइट्रोजन ऑक्साइड इज नथिंग बट द कॉम्बिनेशन ऑफ नाइट्रोजन एंड द टू मोलिकुल्स ऑफ ए ऑक्सीजन. दो ऑक्सीजन के मोलिकुल्स रहेंगे एंड वन विल बी द मोलिकुल ऑफ ए नाइट्रोजन. नाउ सी, नाइट्रोजन ऑक्साइड इज अ कलरलेस एंड रैपिडली फॉर्म रेडिश ब्राउन नाइट्रोजन डाइऑक्साइड in a presence of atmospheric oxygen. When the nitrogen will come in a contact with the oxygen, that time it will form the reddish brown nitrogen dioxide. Okay, so nitrogen dioxide will be formed there with having a reddish and brown color. Okay, so that is nothing but the nitrogen oxides. Then nitrogen oxide affect the human health. Of course, it is very hazardous for our human health and also play an important role in the variety of atmospheric processes. जो एटमोस्फेरिक प्रोसेस उसके अंदर इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल, ये इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है. विच आर दिस एटमोस्फेरिक ऑपरेशंस इज नथिंग बट द एसिड फॉर्मेशन, देन ट्रोपोस्फेरिक एंड द स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन प्रोडक्शन एंड द डिस्ट्रक्शन. अल्सो इट इज अवेलेबल इन द अर्बन एंड द रीजनल स्केल ऑक्सीडेंट फॉर्मेशन. ओके, सो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड अफेक्ट्स ऑन ह्यूमन हेल्थ because of these processes. These processes takes place when it comes in a contact with the environment. Environment में जब ये contact में आता है, that time ये सारे processes वहाँ पर क्या हो जाती है, ये processes start हो जाती है. तो इस process के अंदर ये सारा acid formation होता है, then tropospheric होता है उसके अंदर, then stratospheric ozone production होता है यहाँ पर. ये ozone के layers है, tropospheric and the stratospheric ozone के layers है ये. Then destruction होता है उसके अंदर, then carbon एंड द रीजनल स्केल ऑक्सीडेशन फॉर्मेशन भी होता है यहाँ पर. ठीक है, सो इट इज नथिंग बट द नाइट्रोजन ऑक्साइड्स विच इज कॉल्ड एनओ.
नेक्स्ट इज ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन. ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन इज दिज आर नथिंग बट द ऑक्साइड्स ऑफ ए नाइट्रोजन. नाइट्रोजन की जो ऑक्साइड्स रहते हैं हम उसको ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन बोलते हैं. ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन इज नथिंग बट द नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. अब नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो रहेगा हम उसको ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन बोल सकते हैं यहाँ पर. देन नाइट्रोजन ऑक्साइड्स इज आर द ग्रुप ऑफ सेवन गैसेज एंड द कंपोनेंट्स कंपोज ऑफ ए नाइट्रोजन एंड द ऑक्सीजन सम टाइम कलेक्टिवली नोन एज ए एनओएक्स गैसेज. नाउ सी नाइट्रोजन ऑक्साइड इज अ ग्रुप ऑफ सेवन गैसेज. सेवन गैसेज का ये क्या है, इट इज अ ग्रुप ऑफ सेवन गैसेज एंड कंपोनेंट कंपोज ऑफ ए नाइट्रोजन एंड द ऑक्सीजन. काय का कंपोजिशन है ये, इट इज अ कंपोजिशन ऑफ ए नाइट्रोजन एंड द ऑक्सीजन. सो इट इज कॉल्ड द नाइट्रोजन ऑक्साइड्स और सॉरी ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन. देन एंड इट्स एनओएक्स इज अ शॉर्ट फॉर्म of a nitrogen oxides of a nitrogen. Now see, nitrogen oxide pollutants is emitted from the exhaust, vehicle exhaust. ठीक है, सबसे पहली थिंग कि vehicle जो exhaust रहेगा वहाँ से nitrogen oxides remove होता है. Then and a burning of a coal, burning of a coal के ऊपर ये production होगा. Burning of a oil, diesel fuel and the natural gases especially from the electric power plant. जो इलेक्ट्रिक के पावर प्लांट रहते हैं वहाँ पर भी क्या होता है, उसके अंदर से भी हमारा ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन यहाँ से रिमूव होता है. ठीक है, देयर यहाँ पे पढ़ो एक मरतबा, दे आर ऑल्सो इमिटेड बाय सिगरेट्स गैस स्टोव्स केरोसिन हीटर्स वुड बर्निंग एंड द सिलोस दैट कंटेन्स द सिलेज. ओके, सो देखो यहाँ पर क्या होता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन कहाँ का प्रोड्यूस होता है, एक तो प्रोड्यूस होगा सबसे पहले व्हीकल एग्जॉस्ट के अंदर जो कि हम बात कर रहे हैं अभी. देन इट इज on a burning of a coal, oil, diesel fuel and the natural gases, especially in the electric power plant. Electric power plant से भी क्या होगा यहाँ पर oxides of nitrogen यहाँ पर remove होती है. ठीक है, then there और इसके कौन कौन से दूसरे reasons है for the production of the nitrogen oxides of nitrogen, they are also emitted by the cigarettes. Cigarettes की वजह से भी, cigarettes से जो धुआं निकलता है बाहर, ठीक है, वो जो रहेगा that will उसके अंदर भी आपको ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन मिलेंगे. देन गैस का जो स्टोर रहेगा, केरोसिन हीटर्स जो रहते हैं, देन वुड बर्निंग एंड द सिलोज दैट कंटेन द सिलेज. ये सिलोज दैट कंटेन द सिलेज मतलब क्या है, सिलोज मतलब एक कंटेनर रहता है विच इज अंडरग्राउंड कंटेनर विच इज यूज टू स्टोर द ग्रेन्स. जो ग्रेन्स रहते हैं उनको स्टोर करने के लिए हम यूज करते हैं एंड इट इज अंडरग्राउंड कंटेनर. ठीक है, जैसे ग्रास वगैरह, सिलेज मतलब ग्रास, ग्रास वगैरह हम उसके अंदर स्टोर करके रखते हैं एंड देन इट विल बी यूटिलाइज व्हेन द नेसेसरी इन टू द विंटर सीजन. जो विंटर सीजन में हमको नेसेसरी रहता है जो कि ग्रास वगैरह फॉर द एनिमल, फॉर फीडिंग द एनिमल्स, तो एनिमल फीडिंग के लिए हम ये सिलेज यूज करते हैं यहाँ पर. ठीक है, उसके अंदर से आपको यहाँ पर ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन मिलता है. ठीक है, ये कि हमारा ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन. देन फोर्थ नंबर का रहेगा हमारा अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन. नाउ सी अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन क्या होता है, तो ओके अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज ए UHC आर टिपिकली एन आउटपुट ऑफ ए इनकम्प्लीट कम्बशन. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट इज द इनकम्प्लीट कम्बशन. इट प्रोड्यूसेज बिकॉज ऑफ द इनकम्प्लीट कम्बशन ड्यू टू द अनफेवरेबल इंजिन डिजाइन. नाउ वाई द इनकम्प्लीट कम्बशन इज गोइंग टू बी टेक्स प्लेस, बिकॉज ऑफ द अनफेवरेबल इंजिन डिजाइन, लो फ्यूल क्वालिटी और फेल्यूअर इन द कंट्रोल सिस्टम. सी फेल्यूअर इन द कंट्रोल सिस्टम इफ इन इंजिन इनकम्प्लीट कम्बशन टेक्स प्लेसिंग, सो दैट टाइम अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन्स विल बी प्रोड्यूसेस मैक्सिमम अमाउंट ऑफ अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन यू विल गेट एंड द रीजन ड्यू टू अनफेवरेबल इंजिन डिजाइन. अगर जो इंजिन का डिजाइन रहेगा इट इज अनफेवरेबल देन अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन्स कैन बी प्रोड्यूस बिकॉज ऑफ द लो फ्यूल क्वालिटी. क्वालिटी अगर कम रहेगी तो वहाँ पर आपका जो फ्यूल रहेगा पूरी तरह से बंद नहीं होगा वाइल कम्बशन. देन फेल्यूअर इन द कंट्रोल सिस्टम, जो कंट्रोल सिस्टम से अगर कोई कंट्रोल सिस्टम फेल हो गया उसके अंदर, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन्स मिलेगा बिकॉज ऑफ द अनबर्न्ड कम्बशन की वजह से. ठीक है, नाउ UCS एग्जिस्ट इन अ बोथ SI एंड द CI इंजिन. जो UCS रहता है इट एग्जिस्ट इन अ बोथ SI एंड CI इंजिन, दोनों में भी एग्जिस्ट करता है. वाइल इन द लेटर वन द SE कंपाउंड कंटेन द हायर मोलिकुलर वेट ड्यू टू द हायर बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द डीजल फ्यूल सप्लाई. जो डीजल का जो फ्यूल सप्लाई रहेगा उसके अंदर हायर मोलिकुलर वेट होता है इसका ड्यू टू द हायर बॉइलिंग पॉइंट. उसका हायर बॉइलिंग पॉइंट होने की वजह से इसका हायर मोलिकुलर वेट रहेगा. ओके, सो ये था हमारा अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन. नाउ नेक्स्ट देखेंगे हम यहाँ पर, दैट इज द पर्टिकुलेट्स. नाउ सी व्हाट आर द पर्टिकुलेट्स, देयर आर एक्चुअली टू टाइप्स ऑफ द पर्टिकुलेट्स आर अवेलेबल इन द पोल्यूटेंट्स ऑफ ए एग्जॉस्ट गैस इन अ पेट्रोल इंजिन. फर्स्ट इज अ सल्फेट एंड सेकेंड विल बी द लीड. एक्चुअली दीज आर द मटेरियल्स बट इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड दीज आर ऑल्सो अवेलेबल इन टू द पेट्रोल. पेट्रोल के अंदर भी सल्फेट्स रहते हैं और लीड रहता है यहाँ पर. ठीक है, नाउ सी व्हाट इज द सल्फेट, दिस इज अ सल्फेट. सल्फेट इन अ पेट्रोल गेट्स ऑक्सीडाइज टू द SO2.
sulfate is available into the fuel. When it will come in a contact with the oxygen, it will form the SO2. That is the sulfur dioxide. Okay. Now see, this is the oxidized by the exhaust catalyst to SO3. और इसके अंदर क्या होता है कि जो एग्जॉस्ट की जो कैटलिस्ट रहते हैं उसके अंदर, ठीक है, तो कैटलिस्ट के साथ में इसका रिएक्शन होता है एंड इट फॉर्म दी SO3. ये SO3 भी फॉर्म करता है विच कंबाइंड विद द वाटर वेपर. ये क्या होता है, वाटर वेपर के साथ में कंबाइंड होते हैं एट अ एम्बियंट टेम्परेचर टू फॉर्म द सल्फ्यूरिक एसिड, जिसकी वजह से सल्फ्यूरिक एसिड वहाँ पर प्रोड्यूस होता है. ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड काफी हैजर्डस है हमारे लिए भी, है ना. सो इस तरह से यहाँ पर ये सल्फेट रहेगा इसके अंदर. देन नेक्स्ट विल बी द लीड. लीड ऑल्सो इज वन ऑफ द मटेरियल विच इज यूज इन द बैटरीज. जो भी हमारे बैटरीज रहते हैं वहाँ पर हम लीड मटेरियल यूज करते हैं. लीडेड पेट्रोल कंटेन द 0.15 ग्राम PB पर लीटर ऑफ द पेट्रोल. एवरी पेट्रोल विल हैव द लीड. हर एक पेट्रोल के अंदर लीड रहता है, हम उसको लीडेड पेट्रोल बोलते हैं. एंड दैट लीडेड पेट्रोल विल हैव द 0.15 ग्राम पर लीटर. उसके अंदर जो कंटेंट रहता है पर लीटर, कितना कंटेंट है यहाँ पर, 0.15 पर लीटर यहाँ पर कंटेंट रहेगा ऑफ द लीड. तो ये हमारा अवेलेबल कहाँ पर रहेगा, पेट्रोल के अंदर. नाउ सी, दिस पर्टिकुलेट इमिशन रेट आर 100 to 150 मिलीग्राम पर किलोमीटर. ये चीज ध्यान में रखो, दिस पर्टिकुलेट इमिशन, इसका इमिशन रेट कितना दिया हुआ है, 100 to 150 ग्राम पर किलोमीटर. ठीक है, मिलीग्राम पर किलोमीटर मतलब एक किलोमीटर अगर गाड़ी अगर रन होती है तो वहां पर उसका इमिशन कितना होगा, 100 to 150 मिलीग्राम पर किलोमीटर उसका इमिशन रहेगा. एंड दीज आर मेनली लीड कंपोनेंट्स. ऑब्वियसली ये सारे क्या है, हमारे लीड के कंपोनेंट्स यहाँ पर. ठीक है, सो ये था हमारा लीड कंपोनेंट. इसके अंदर और एक पॉइंट हमको देखना है कि उसका इमिशन रेट क्या रहेगा. सो द साइज ऑफ द पर्टिकुलेट रेंज फ्रॉम दी, उसका जो साइज रहता है, जो पर्टिकुलेट्स रहता है उसका साइज रहेगा 0.22 माइक्रोमीटर. कितना साइज बोला है यहाँ पर, 0.22 माइक्रोमीटर इज द साइज ऑफ ए पर्टिकुलेट. विच पर्टिकुलेट, लीड पर्टिकुलेट, जो लीड का पर्टिकुलेट रहेगा. इन ऑफ डायमीटर, ये डायमीटर फॉर्म में रहेगा. ठीक है, एज इमिशन रेट इंक्रीजेज ऑन एग्जॉस्ट फ्लो रेट. अभी क्या होता है, जितना भी एग्जॉस्ट फ्लो रेट रहेगा हमारा, वो जैसे जैसे इंक्रीज होगा, जितनी ज़्यादा स्पीड में गाड़ी चलेगी, जितना उसका एग्जॉस्ट फ्लो रेट इंक्रीज होगा, उतना ज़्यादा वहाँ पर इमिशन होगा. ठीक है, तो ये थे हमारे एग्जॉस्ट गैस.